आप सभी को पता ही होगा कि अहमद माजिद ने उनकी सारी सुपर बाइक्स बेचने के बाद यामाहा R1 बाइक खरीदी थी, जिस पर उन्होंने कुछ इस टाइप का यूनिक वर्क भी करवाया था। तो भाई लोग बात यह है कि वह कुछ टाइम पहले से एक सुपर बाइक यानी ड्रैगन G900 बाइक करने का बता रहे थे कि G900 बाइक करेंगे तो हमारी यामाहा R1 हम सेल कर देंगे। हाँ तो भाई लोग उनकी रिसेंट वीडियो में उनका फाइनल डिसीजन शेयर करे हुए हैं कि हमने यामाहा R1 सेल कर दी है, जिसका हमें टोकन मनी भी रिसीव हो चुका है। और बात रही न्यू ड्रैगन की, तो हम जल्द ही बाइक करने वाले हैं G800 और G900 में भी। जैसे नेक्स्ट बाइक में आपको कौन सी सबसे ज्यादा बाइक सुंदर लगती है, प्लीज कमेंट करके जरूर बताना।